तो आइए बच्चों, आज आप वाह बच्चों, ये देख सकते हैं आप, ये कितना ज़बरदस्त प्रोग्राम है। तो आओ बच्चों, ये देखते हैं अब गाड़ियाँ कैसे चलती हैं। आओ बच्चों, अब पहली गाड़ी इसको देखते हैं, ये कैसे चलती है। अब इसके पीछे वाली गाड़ी को हम देखते हैं। अब ये छोटा मुन्ना जो है वो गाड़ी को कैसे चला रहा है, ऐसे ही आपने चलानी है बच्चों। तो देखते हैं ये अब तीसरे नंबर वाली गाड़ी कैसे चलती है। बच्चों एक्सीडेंट हो गया, ओहो हमारी गाड़ी उल्ट गई। अब ये देखते हैं कि हमारा ये जहाज़ जो कैसे उड़ता है। ओ वाह बच्चों, ये बच्चों देख सकते हैं अब हमारा जहाज़ उड़ गया, वो उल्टा हो गया जहाज़। तो ये हमारे पास रिपीटर वाली गन भी है, एक नहीं बल्कि दो गन हैं। ये बच्चों, अगर हमें कोई बच्चा तंग करेगा तो हम उसको ये गन उठाएंगे और उसको ऐसे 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 हम उसको गोली मार देंगे। तो बच्चों, अगली गाड़ी का नंबर देखते हैं, ये गाड़ी कैसे चलती है। बच्चों, ये गाड़ियाँ की लाइन लग गई और ये बच्चा हमारा खेल रहा है। तो अब ये आखिरी वाली गाड़ी जो है वो ये बच्चा लेके आ रहा है इसके साथ में, और ये इस बच्चे ने गाड़ियों की लाइन लगा दी। ये देखो बच्चों, वाह, सबसे आगे जहाज़ और उसके आगे ये गन रखी है, इसलिए कि हमारी गाड़ियों को कोई नुकसान ना पहुंचाए। और ये आप देख सकते हैं कि ये जो बच्चा है ये अपनी गाड़ियों की चौकीदारी भी कर रहा है। तो बच्चों, ये हमारी छोटी छोटी नन्ही नन्ही गाड़ियां हैं। तो बच्चों, अगर आपको ये हमारी वीडियो छोटी गाड़ियों की अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब ज़रूर करना है, लाइक भी करना है और शेयर भी करना है। ये गाड़ी नंबर 1 और ये गाड़ी नंबर 2 और ये गाड़ी नंबर 3 और ये गाड़ी नंबर 4। तो आगे गाड़ी नंबर 5 और जहाज़ नंबर 6। 7 नंबर पर हमारी ये रिपीटर वाली 2 गन्ने हैं। तो इतने आज के लिए इतना ही काफ़ी है। तो बच्चों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और ज़रूर शेयर ज़रूर करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी से पहुंचती रहे। ओह वाह बच्चों, बहुत खूबसूरत गाड़ी है। अगली वीडियो इससे भी अच्छी लेकर आपके लिए आएंगे।